चलो बेटा घर आ गए, उतरो उतरो आराम से उतरो। ए जी, रोज रोज आप उस भिखारी को क्यों साथ कर देते हो? अरे चंपा पागल हो गई हो क्या? हमारा बेटा और चिंटू दोनों आपस में दोस्त हैं, उन्हें कैसे छोड़ ये दूं? गरीब तो सिर्फ खाने के लिए दोस्ती करते हैं, उन्हें बर्गर क्यों दिए? अरे यार चंपा शांत हो जाओ, मैंने एक ही बर्गर खरीदा था, उसी में से दोनों को आधा आधा दे दिया। आपने मेरे बेटे का बर्गर उस गरीब को दिया। ए भिखारी कहीं के, निकल जा यहाँ से। काश आज मेरी माँ जिंदा होती तो मुझे यह दिन नहीं देखना पड़ता। चंपा कम से कम भगवान से तो डरो, इतनी गर्मी में बच्चे को डांट रहे हो। चिंटू का दोस्त यानी हमारा भी बेटा हुआ। चलो बेटा अंदर में बैठो, मैं आ रहा हूँ। दोस्तों कभी भी अपने अंदर की इंसानियत को मत मारना और किसी गरीब का मजाक मत उड़ाना। और हाँ दोस्तों, अंकल के इस प्यार के लिए प्लीज आप सब वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।